So we are going to discuss foreign exchange rate today. Change your seat, Vitek. Foreign exchange rate. How do we define foreign exchange rate? First of all, what is foreign exchange? Any currency other than domestic currency, it is foreign exchange. Okay? So because every country has different currencies, has its own currency, but it requires foreign currencies also for indulging in foreign transactions. Sometimes we need to import goods. Sometimes we need to invest in other countries, right? For that matter, we need foreign currencies. That is currencies of different countries. Now, because in our own country, only one currency is printed, which is rupee. So foreign currency is bought and sold in foreign exchange market. Okay? Foreign currency, be it US dollar, be it Canadian dollar, Australian dollar, UK pound, Chinese yen, all these are bought and sold in a market known as foreign exchange market. So just like when we go to market to buy any particular commodity, we ask for its price. Similarly, when you go to buy a foreign exchange, say you go to buy US dollar, you will be asking its price. If you want to buy $1, right? So you will ask for $1 and the seller will tell you, okay, fine, you can have this dollar, but it will cost you 70 rupees. So the price of US dollar in terms of rupees is known as foreign exchange rate, right? What is foreign exchange rate? One way to define it, it is the price of one currency in terms of another currency. Another way to define it is foreign exchange rate is the rate at which one currency is converted into another currency. So if you have $1 with you, you want to sell it in the market, you go to market, you sell it, and you will get rupees 70 in exchange for it. So what is the rate at which you are converting it into rupee? $1 equal to 70 rupees. Isko kya bolenge? Foreign exchange rate. Theek hai? How is foreign exchange rate determined? How is it determined? There are three systems: fixed exchange rate system, floating or flexible exchange rate system, and third one is managed floating. Fixed exchange rate system mein do variants hai. Sabse pehle gold standard system of exchange. This system is no longer in existence. Theek hai? To main bahut short mein bata rahi hu. Revision chal rahi hai. Theek hai? Pehle main explain kar chuki hu. Gold standard system of exchange mein kya hota tha? हर करेंसी के वैल्यू गोल्ड की टर्म्स में मेजर की जाती थी. ठीक है? फॉर एग्जाम्पल, अगर एक डॉलर से हम 2 grams ऑफ गोल्ड परचेज कर सकते हैं, तो इसका मतलब गोल्ड की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ गोल्ड इज $1 इक्वल्स 2 grams ऑफ गोल्ड. सिमिलरली 1 UK pound can get you 4 grams of gold. So this is the value of pound in terms of gold. So now you want to know their mutual value. So kaise mutual value decide hoti thi? Inki purchasing power equal kar di jati thi. Theek hai? Ke agar 1 UK pound 4 gram of gold le sakta hai, to kitne US pound 2 gram of gold, 4 gram of gold le sakte hain? 2. इसका मतलब जो यूके पाउंड की वैल्यू है इन टर्म्स ऑफ गोल्ड, दिस इज इक्वल टू 2 US dollar. वो कैसे? इसकी वैल्यू क्या है? 4 grams ऑफ गोल्ड. और 2 US dollar की वैल्यू क्या है? 4 grams ऑफ गोल्ड.
सो इनके आपस में फॉरेन एक्सचेंज रेट क्या हो गया, 1 UK pound इक्वल्स 2 US dollar. This system was discarded in 1914. Thereafter came adjustable peg system. Adjustable peg system, जिसको हम ब्रिटेन वुड सिस्टम भी कहते हैं. ठीक है, उसमें क्या था, हर फॉरेन करेंसी की वैल्यू किसी एक करेंसी से रिलेट कर दी जाती थी. सो वी डिसाइडेड US dollar से हर करेंसी को रिलेट, पेग मींस रिलेट कर दिया जाता था. फिर उनकी म्यूचुअल वैल्यू डिसाइड हो जाती थी, जिस तरह से ये ग्राम्स गोल्ड में कर दी, वो किस में कन्वर्ट होती थी, डॉलर में. ठीक है, तो इस तरह से उनकी म्यूचुअल रेट ऑफ एक्सचेंज डिसाइड हो जाता था. दिस वॉज नो, इसमें कुछ एडजस्टमेंट्स अलाउड थी. ठीक है, सो दैट्स वाई इट वॉज नोन एज एडजस्टेबल पेग सिस्टम. दिस सिस्टम वॉज ऑल्सो डिस्कार्डेड. Thereafter, every country is following flexible exchange rate system, जिसको हम floating exchange rate भी कहते हैं. क्या होता है flexible exchange rate? बेटा ये वो system of exchange है जिसमें foreign exchange rate is not fixed by government. It is not converted in the value of gold or any other currency. It is determined by the market forces. ठीक है, मार्केट फोर्सेस. जॉन सी, बेटे मैं बोलूं बेटे वीट का प्राइस कैसे फिक्स होता है, आप बोलोगे मार्केट फोर्सेस से. मार्केट फोर्सेस से क्या मतलब है, डिमांड एंड सप्लाई. किसकी डिमांड, जिसका प्राइस फिक्स करना है वीट की, किसकी सप्लाई, वीट की. सिमिलरली फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में डिफरेंट करेंसीज हैं, तो जिसकी भी आपको रेट ऑफ एक्सचेंज देखना है वो कैसे डिटरमाइन होता है, उस करेंसी की डिमांड और उस करेंसी की सप्लाई से. ठीक है, सो फॉर सिंप्लिसिटी सेक आई एम ऑलवेज स्पीकिंग इन कंटेक्स्ट ऑफ इंडियन इकोनॉमी एंड फॉरेन करेंसी आई एम स्पीकिंग इन कंटेक्स्ट ऑफ डॉलर. ठीक है, हम कहते मानते हैं कि एक करेंसी डॉलर है, तो डॉलर की वैल्यू देखो, पता चल गया डॉलर की वैल्यू कैसे फिक्स होती है, तो बाकी की भी तो पता चल जाएगी ना. तो मुझे एक एग्जाम्पल लेनी पड़ेगी, तो मैं यहाँ पर हमेशा जब भी फॉरेन एक्सचेंज की बात करूंगी या डॉलर की बात करूंगी तो इसका मतलब वो फॉरेन एक्सचेंज. सो हाउ इज दी यू नो वैल्यू ऑफ रुपी एंड डॉलर, इनका जो एक्सचेंज रेट है वो कैसे डिटरमाइन होता है, बाय द डिमांड ऑफ फॉरेन एक्सचेंज दैट इज डॉलर एंड बाय द सप्लाई ऑफ डॉलर. ठीक है, वो रेट ऑफ एक्सचेंज फिक्स होता है जहां पर डॉलर की डिमांड डॉलर की सप्लाई के इक्वल हो जाती है. रेट ऑफ एक्सचेंज इज डिटरमाइंड एट द पॉइंट वेयर डिमांड फॉर डॉलर बिकम्स इक्वल टू सप्लाई ऑफ डॉलर. राइट, दिस रेट ऑफ एक्सचेंज इज नोन एज पार रेट ऑफ एक्सचेंज, इक्विलिब्रियम रेट ऑफ एक्सचेंज, नॉर्मल रेट ऑफ एक्सचेंज, फ्लोटिंग रेट ऑफ एक्सचेंज, फ्लेक्सिबल रेट ऑफ एक्सचेंज, किसी भी नाम से हम इसको बुला सकते हैं. ठीक है, नाउ बिकॉज फॉरेन एक्सचेंज रेट इज डिटरमाइंड बाय डिमांड एंड सप्लाई, लेट अस डिस्कस अबाउट द डिमांड फॉर फॉरेन एक्सचेंज. डिमांड फॉर डॉलर, व्हाई डू वी डिमांड डॉलर इन इंडिया, इंडिया में डॉलर की डिमांड क्यों आएगी भाई, हमारे में तो रुपी लीगल टेंडर है. व्हाई वुड वी डिमांड डॉलर, एनीवन, हम डॉलर की डिमांड क्यों करेंगे इंडिया में, हाँ किसके लिए, हमारा, अरे मेरा क्वेश्चन नहीं आप समझे, मैंने मार्केट में गुड्स खरीदने जाने हैं, यू आर राइट, मैंने मार्केट में गुड्स खरीदने जाने हैं, मुझे क्या चाहिए, रुपी के डॉलर, रुपी चाहिए. सेम इज द केस विद ऑल ऑफ यू इंडियंस, देन व्हाई वुड यू नीड डॉलर, डॉलर की डिमांड कौन करता है, टूरिस्ट करते हैं जिन्होंने बाहर जाने, और इम्पोर्टर करते हैं जिन्होंने बाहर से गुड्स खरीदने हैं. यस,
और कौन करता है? बोलो भाई, टाटा ने बाहर कंपनी खोलनी है तो उसको डॉलर चाहिए होंगे, तो किस लिए? फॉरेन इन्वेस्टमेंट। इंडियन गवर्नमेंट ने यूएस से लोन लिया था, मैच्योरिटी खत्म हो गई, अब लोन को क्या करना है? रीपे करना है, तो उसके लिए डॉलर चाहिए होंगे। यस, आपको अपने ब्रदर को बाहर फीस वगैरह भेजनी है, गिफ्ट्स, ग्रांट्स, डोनेशंस गवर्नमेंट ने दूसरी कंट्रीज में भेजने हैं, उसके लिए चाहिए होगा कि नहीं? गिफ्ट्स, ग्रांट्स, डोनेशंस, रिमिटेंसेस, फिर फॉर वेंचर कैपिटल और वी कैन से स्पेक्यूलेटिव पर्पस। सट्टा, वेंचर मींस वेयर रिस्क इज इन्वॉल्व। सो समटाइम्स पीपल बाय फॉरेन एक्सचेंज, डॉलर खरीद के रख लेते हैं ताकि कल को जब डॉलर का प्राइस बढ़ जाएगा तो उसको बेच के प्रॉफिट अर्न कर लेंगे, स्पेक्यूलेशन। ठीक है, जैसे शेयर मार्केट में हम शेयर्स खरीदते हैं ताकि इसके प्राइसेस बढ़ जाएं, बेच के हम प्रॉफिट अर्न करें, इसी तरह से इसमें हो। पता चल गई डिमांड कहाँ से आती है? अब फॉरेन एक्सचेंज रेट और डिमांड फॉर फॉरेन एक्सचेंज रेट में क्या रिलेशन है? मतलब अगर $1 ₹70 का है तो लेट अस से आप सब लोग मिलके $1,000 की डिमांड कर रहे हैं फॉर वेरियस पर्पस। किसी को घूमने जाना है, किसी को गुड्स इंपोर्ट करने हैं, किसी को इन्वेस्टमेंट करनी है। टोटल डिमांड जो है डॉलर की वो $1,000 है। अब डॉलर का प्राइस बढ़ गया तो डॉलर की डिमांड इकोनॉमी में बढ़ेगी कि कम हो जाएगी? 800 या 1200 फिगर दो। 800, वाई लॉ ऑफ डिमांड, जब किसी भी चीज का प्राइस बढ़ता है उसकी डिमांड कम हो जाए। ठीक है, यहां पर क्यों कम हो रही है? जब डॉलर का प्राइस बढ़ गया तो टूरिस्ट कम जाएंगे, टूरिज्म डिस्करेज हो जाएगा, आप गुड्स एंड सर्विसेज कम इंपोर्ट करोगे। यस, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कम करोगे, सो एज अ रिजल्ट डिमांड ऑफ डॉलर विल आल्सो फॉल। अगर हम डॉलर का डिमांड कर्व ड्रॉ करें इसको देखते हुए, इधर हम लेंगे डिमांड फॉर डॉलर, इधर हम लेंगे रेट ऑफ एक्सचेंज, तो बताओ मुझे ये कर्व कैसा होगा? अपवर्ड स्लोपिंग, डाउनवर्ड स्लोपिंग? अपवर्ड। क्या पढ़ा है बेटे? अभी कहते हो मैम मत करवाओ मेरे को ये चैप्टर। दिस विल बी द शेप डिमांड कर्व। अगर रेट ऑफ एक्सचेंज 70 है, ये 70 है, तो डॉलर की डिमांड इतनी है, 1000। अगर रेट ऑफ एक्सचेंज 72 हो गया तो डॉलर की डिमांड कितनी हो गई? 800। तो डाउनवर्ड स्लोपिंग हुआ ना। ठीक है, क्लियर? ऑल राइट, कमिंग टू द सप्लाई साइड नाउ। कैसे रेट ऑफ एक्सचेंज डिटरमिन होता है? डिमांड और सप्लाई के इंटरसेक्शन से। डिमांड पता चल गई, सप्लाई, इंडिया में जो हमारी मनी सप्लाई है वो किस टर्म्स में है? रुपीज में है। हम तो रुपी छापते हैं, हमारा आरबीआई डॉलर छाप सकता है? नहीं छाप सकता, तो फिर हमारी कंट्री में डॉलर कहां से आएंगे? व्हाट इज द सोर्स ऑफ सप्लाई ऑफ फॉरेन? एक्सपोर्ट्स। ओके फाइन, एक्सपोर्ट से आएंगे। और हाँ दोबारा बोलो, गिफ्ट्स ग्रांट से आएंगे और फॉरेन इन्वेस्टमेंट से आएंगे और टूरिज्म। ये देखो सेम है बेटे, वो इंपोर्ट था ये
एक्सपोर्ट, फिर टूरिज्म, जब जो टूरिस्ट इंडिया में आएंगे वो फॉरेन एक्सचेंज लेकर आएंगे, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंडिया में आएगी, सैमसंग ने अपना यूनिट खोला, फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाएगी, रीपेमेंट ऑफ लोन की जगह रिकवरी ऑफ लोन, हमने लोन दिया हुआ था यूएस को, वो उन्होंने हमारा रिकवर हो गया लोन, तो वी विल गेट डॉलर्स, गिफ्ट्स, ग्रांट्स, डोनेशंस, ठीक है, सो फॉर ऑल फ्रॉम दीज आर ऑल दी सोर्सेज ऑफ सप्लाई ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, ठीक है। अब मुझे बताओ डॉलर के प्राइस में यानी कि रेट ऑफ एक्सचेंज में और डॉलर की सप्लाई में क्या रिलेशन है, यानी अगर एक डॉलर 70 का था तो से वी वर डिमांडिंग वी वर हैविंग, हमारे पास जो सप्लाई आ रही थी 600 डॉलर की आ रही थी, जब एक डॉलर का प्राइस 70 था इंडिया की मार्केट में, तो ये डिफरेंट सोर्सेस से, आप एक्सपोर्टर हो, आपने फॉरेन, आप फॉरेन इन्वेस्टमेंट कोई कर रहा है, टूरिस्ट है, ये सब मिलके इंडिया में 600 डॉलर आ गया। अब डॉलर का प्राइस हो गया 75 रुपीस, अब क्या होगा, दो फिगर दे रही हूं, 800 या 400, 800 400, सप्लाई बढ़ेगी कम होगी, सप्लाई विल इंक्रीज, लॉ ऑफ सप्लाई बेटे, जिस चीज का प्राइस बढ़ता है उसकी सप्लाई भी बढ़ती है, क्यों बढ़ रही है यहाँ पे ये देखो, जब एक डॉलर 70 का था तो आप क्या कर रहे थे, एक्सपोर्ट करके डॉलर अर्न कर रहे थे, ठीक है, आप जो चीज एक्सपोर्ट कर रहे थे, सपोज करो उसका प्राइस था 1 रुपी, तो जो आपसे इंपोर्ट कर रहा था वो आपको एक डॉलर भेजता था, कहता था मुझे एक डॉलर की गुड्स भेज दे, एक डॉलर कितने का है, 70, आपके पास डॉलर के बदले कितने रुपए आ गए, 70 रुपीस, आप उसके कितने गुड्स भेजोगे, 70 गुड्स, क्योंकि आप 1 रुपए का गुड बना रहे हो, उसने आपको बोला डॉलर, मेरे को डॉलर जितने गुड्स चाहिए, एक डॉलर की वर्थ है 70 रुपीस, तो आप 70 रुपीस वर्थ के गुड्स भेज दोगे, कल को आपको दोबारा वो कंसाइनमेंट मिल रहा है, फिर वो कह रहा है $1 के गुड्स भेज दो, आप मार्केट में गए, डॉलर अब कितने का बिका, 70 का, अब आप कितने गुड्स भेजोगे, यानी क्यों, क्योंकि डॉलर की परचेजिंग पावर बढ़ गई, तो अब जब आप उसको बोलोगे कि मैं तेरे को 75 गुड्स का कंसाइनमेंट भेज रहा हूं, ही विल फील हैप्पी, उसकी परचेजिंग पावर बढ़ गई, उसके लिए इंडिया से इंपोर्ट करना चीपर हो गया, तो उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ज्यादा करेगा वो, आपको ज्यादा ऑर्डर दे देगा, है ना, उससे क्या होगा, आपके एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएंगे, जब एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएंगे तो फॉरेन एक्सचेंज की सप्लाई भी बढ़ जाएगी, इजंट इट, सिमिलरली टूरिस्ट पहले आते थे $1,000 लेके, $1,000 के कितने डॉलर रुपए बनते थे, 70,000 रुपए, आज वही 1,000 से 75,000 रुपीज बन रहे हैं, तो मोर टूरिस्ट विल फ्लॉक टू इंडिया, एज अ रिजल्ट सप्लाई ऑफ फॉरेन एक्सचेंज विल इंक्रीज, माने देयर विल बी अ पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन रेट ऑफ एक्सचेंज एंड सप्लाई ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, तो सप्लाई की शेप क्या रहेगी, बोलो, अपवर्ड स्लोपिंग, पॉजिटिवली स्लोप, ये देखो एक डॉलर 70 का है तो डिमांड 600 की है, जब एक डॉलर 75 का हो गया तो सॉरी सप्लाई
सप्लाई 800 की होगी, राइट? ये अपवर्ड स्लोपिंग, ये डाउनवर्ड स्लोप। अब ये हमें पता चल गया, डिमांड कौन करता है, सप्लाई कहां से आती है, लेकिन बात तो है कि फॉरेन एक्सचेंज रेट कैसे फिक्स होता है, कैसे फिक्स होता है, जहां पर डिमांड सप्लाई के इक्वल हो जाती है। तो अगर ये हमारा डिमांड कर्व है, ये हमारा सप्लाई कर्व है, ये रेट यहां पर ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, तो हेयर डिमांड फॉर फॉरेन एक्सचेंज विल बी इक्वल टू सप्लाई ऑफ फॉरेन एक्सचेंज एंड ओआर रेट ऑफ एक्सचेंज विल बी फिक्स्ड। नाउ बिकॉज मार्केट फोर्सेस कीप ऑन चेंजिंग, सो दिस रेट ऑफ एक्सचेंज विल ऑल्सो कीप ऑन चेंजिंग। लॉकडाउन खत्म हो गया, यूएस ने अपने बॉर्डर्स ओपन कर दिए, दे आर वेलकमिंग इंडियन स्टूडेंट्स, सो मोर ऑफ यू वुड नाउ लाइक टू गो टू यूएस, सो डॉलर की डिमांड विल इंक्रीज, डिमांड कर्व विल शिफ्ट टुवर्ड्स राइट। व्हेन दिस हैपेंस, रेट ऑफ एक्सचेंज विल बिकम ओ आर वन, यस। सिमिलरली सप्लाई में चेंज आने से भी रेट ऑफ एक्सचेंज में चेंज आ जाता है, ठीक है। वैसे ये डिटर्मिनेशन हमारे सिलेबस में नहीं है, बट स्टिल मुझे लगता है कि फिर कॉन्सेप्ट नहीं बच्चों का क्लियर, एंड मोर ओवर ये चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। कोई फर्क नहीं पड़ता, एक लेक्चर हमारा इसमें चला भी गया, क्योंकि अगर नहीं करोगे तो बेस वीक रह जाएगा फिर, ठीक है। अब जैसे मैंने कहा आपको, फॉरेन एक्सचेंज रेट बढ़ता रहता है, कम होता रहता है, तो व्हेनेवर देयर आर चेंजेस इन फॉरेन एक्सचेंज रेट, वैल्यू ऑफ करेंसी आल्सो चेंजेस, ठीक है। कैसे चेंज होती है, आइदर इसकी वैल्यू बढ़ेगी और इसकी वैल्यू कम होगी। जब वैल्यू कम होती है तो उसको क्या कहते हैं, डेप्रिसिएशन। जब वैल्यू बढ़ती है तो उसको क्या कहते हैं, एप्रिसिएशन, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे, क्योंकि हम रेट ऑफ एक्सचेंज को डॉलर की टर्म्स में देख रहे हैं, ठीक है, इफ दिस इज द रेट ऑफ एक्सचेंज एंड इट चेंजेस टू दिस, यहां पे क्या हुआ है, डॉलर की वैल्यू बढ़ गई है, इसको क्या कहेंगे, एप्रिसिएशन ऑफ फॉरेन करेंसी। बट इसमें रुपी को क्या इफेक्ट हुआ, रुपी की वैल्यू, वो कैसे पता चल रहा है, पहले एक रुपए कितने का आता था, सॉरी एक रुपए के लिए कितने डॉलर देने पड़ते थे, 1/70 डॉलर। अब तो रुपी की वैल्यू क्या हो गई, कम हो गई, उसको क्या बोलेंगे, डेप्रिसिएशन ऑफ डोमेस्टिक करेंसी, ठीक है। ऐसा कब होगा, ये वाला केस देखो, यहां पे डॉलर कितने का था, 70 का, अभी ऊपर हो गया तो इसका मतलब बढ़ गया ना वैल्यू, दिस इज व्हाट एप्रिसिएशन ऑफ डॉलर और फॉरेन करेंसी एंड डेप्रिसिएशन ऑफ डोमेस्टिक करेंसी। ये किस कारण से हुई, फॉरेन एक्सचेंज की डिमांड के बढ़ने से। कब होती है डेप्रिशिएट, आपके रुपी बेटे, आर्ट यू कंसर्न, आपका रुपी है, आप ये जानने में इंटरेस्टेड हो, रुपी की वैल्यू कब, रुपी कब गिरेगा, हिंदी की न्यूज में ऐसे आते हैं, रुपया गिरा, गिरा मतलब नीचे नहीं गिर गया, उसकी वैल्यू कम हो गई, डेप्रिशिएट हो, आर्ट यू इंटरेस्टेड इन नोइंग, इंडिया के रेजिडेंट्स हो, पता नहीं होना चाहिए रुपी की वैल्यू कब कम होगी, जब आप डॉलर की डिमांड करनी शुरू कर दो,
मैंने प्लस टू सी छोड़ के प्लस टू बी को पूछना शुरू कर दिया तो प्लस टू सी की वैल्यू तो किसकी वैल्यू बढ़ेगी, प्लस टू बी की। ठीक है, तो रुपी की जगह हमने डॉलर की डिमांड करनी ज्यादा शुरू कर दी तो डॉलर क्या होगा, एप्रिशिएट, रुपी क्या होगा, डेप्रिशिएट। जिसकी डिमांड बढ़ जाएगी उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। एक और तरह से इसकी वैल्यू कम हो सकती है, जब इसकी सप्लाई कम हो जाएगी। प्लस टू सी कहती है हमारे हमें तो मैम पूछते ही नहीं, हमारी वैल्यू ही नहीं डालते, इन्होंने आना बंद कर दिया, कम बच्चे आ रहे हैं। अब काम तो मैंने प्लस टू सी से ही लेना है, अब मैं इनको फोन कर करके बुलाऊंगी कि नहीं, इनकी वैल्यू बढ़ गई। ठीक है, अगर मतलब अब इनकी वैल्यू प्लस टू बी की वैल्यू कब कम होगी, जब इनकी सप्लाई बढ़ जाएगी, ये ज्यादा आने लग गए। ठीक है ना, तो इनकी सप्लाई ज्यादा होगी तो इनकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम। ये कौन है, डॉलर। मतलब एक तो ये कारण है डिमांड क्या बढ़ना, वन रीजन। एनदर रीजन, इसकी सप्लाई का कम होना। अगर डॉलर की सप्लाई इंडियन इकोनॉमी में कम हो जाएगी, एक्सपोर्टर्स का गुड पोर्ट्स भी पड़ा है, लॉकडाउन लग गया, गुड्स बाहर नहीं भेजे जा रहे, डॉलर नहीं आ रहा, तो डॉलर की सप्लाई कम हो गई। दिस इज द सप्लाई कर्व, दिस इज द डिमांड कर्व, हेयर दे इंटरसेक्ट, रेट ऑफ एक्सचेंज बढ़ गया, डॉलर एप्रिशिएट, रुपी डेप्रिशिएट। क्लियर? दैट वॉज प्राइस एंड सप्लाई, फेयर प्राइस वॉज द डिटर्मिनिंग फैक्टर, फेयर सप्लाई वॉज एक्सपेंडिंग, राइट, फेयर इट इज डिक्रीजिंग। सेम प्राइस पे सप्लाई कम होना, ये प्लस वन के कंसेप्ट है। यहां पर सप्लाई के करके प्राइस अफेक्ट हो रहा है, यहां पर सप्लाई डिटर्मिनिंग फैक्टर है, वहां पर प्राइस। देखो मैंने तब भी बताया था एक्सपेंशन और इंक्रीज में फर्क है, ये डिमांड इंक्रीज हुई थी, डिमांड एक्सपेंड नहीं हुई थी। एक्सपेंशन तो ये लॉ डिमांड का बता रहा है, प्राइस कम हुई तो डिमांड बढ़ गई, दिस इज एक्सपेंशन। पेन की प्राइस कम हुई, आपने पेन ज्यादा लेना शुरू कर दिया, दिस इज एक्सपेंशन ऑफ पेन। पेन की प्राइस उतनी है, एग्जाम्स आ गए, सब जाओगे मार्केट पेन लेने, पेन की डिमांड बढ़ गई, प्राइस क्या करके बढ़ी, प्राइस तो उतना ही है, प्राइस तो कम ही नहीं हुआ, फिर भी डिमांड ज्यादा हो रही है, इसको क्या बोलेंगे, इंक्रीज इन डिमांड। ठीक है, ये वो कंसेप्ट है यहां। ओके, नाउ अगर फॉरेन करेंसी एप्रिशिएट होती है या डोमेस्टिक करेंसी डेप्रिशिएट होती है, उसका इंडिया के फॉरेन ट्रेड यानी इंडिया के एक्सपोर्ट्स और इंडिया के इंपोर्ट्स के ऊपर क्या असर पड़ता है, एनीवन? डेप्रिसिएशन ऑफ डोमेस्टिक करेंसी और एप्रिसिएशन ऑफ फॉरेन करेंसी हमारे एक्सपोर्ट्स के ऊपर क्या असर डालेंगे? एक डॉलर 70 का था, अब डॉलर 75 का हो गया, आपके एक्सपोर्ट्स तो आपके इंपोर्ट्स। ठीक है, इसी तरह सेकंड, अगर रुपी एप्रिशिएट होता है और फॉरेन करेंसी डेप्रिशिएट होती है, तो आपके एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स। तो ये नहीं सोचना रुपी गिरा तो हमारी इकोनॉमी डूबी, नहीं, जब रुपी गिरा डेप्रिशिएट हुआ, इससे हमारा बीओपी
इंप्रूव होगा क्योंकि एक्सपोर्टर्स का एक्सपोर्ट बढ़ेगा. यस, ये थ्रेटिकल है. एक्सपोर्ट बढ़ेगा, इंपोर्ट कम होगा. तो आप बोलो मैम रुपी तो गिरता जा रहा है, फिर बीओपी क्यों नहीं सुधर रहा? क्योंकि बेटे हमने कहा एक्सपोर्ट बढ़ेंगे क्योंकि एक्सपोर्ट चीपर हो जाएंगे, इंपोर्ट कम होंगे क्योंकि इंपोर्ट कॉस्टलियर होंगे. लेकिन अगर चीज महंगी हो जाए और आप फिर भी उसको खरीदना बंद नहीं कर सकते, फिर क्या होगा? फिर तो उसके ऊपर खर्चा बढ़ेगा ना. टेक दी केस ऑफ पेट्रोल. पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, डॉलर बढ़ रहा है, हमने डॉलर से पेट्रोल लेना है. मतलब हमें पेट्रोल इंपोर्ट करना बहुत महंगा पड़ रहा है. तो क्या पेट्रोल की कंजम्पशन या इंपोर्ट कम कर दिया? नहीं, क्योंकि हमारे यूथ को गेड़ी भी मारनी है, हमारे यूथ को बुलेट भी चलाने हैं, हमारे यूथ को एक एक करके आना है, एक एक गाड़ी लेके आनी है, सबने कार पूल नहीं करना है. तो पेट्रोल तो चाहिए ही चाहिए, है ना? तो क्या हो रहा है, क्या इंपोर्ट कम हो रहा है? हो नहीं रहा. ये थ्रेटिकल है, ऐसा होता है, होगा या नहीं वो बहुत फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है. तो रादर हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ता जा रहा है. ठीक है, क्लियर है? ये कोई भी ये चारों लर्न, मतलब एक लर्न कर लिया, चारों मैंने कहा था ना टेबल बन जाएगा. तो जैसा भी क्वेश्चन आया यू कैन इमीडिएटली आंसर. ठीक है, नाउ वी आर लेफ्ट विद मैनेज फ्लोटिंग विच वी विल डू ऑन मंडे.